हेलो फ्रेंड्स, मैं शालिनी अग्रवाल नोएडा से बोल रही हूँ। मैं आज आपको कुछ खास बताना चाहती हूँ। मेरी सासू माँ सूखी खांसी से बहुत ज़्यादा परेशान थी और पूरी पूरी रात सो भी नहीं पाती थी। उनको परेशान देखकर हम सब लोग भी बहुत परेशान थे। फिर मेरी एक कज़न सहारनपुर में रहती है। उसने मुझे बताया कि दीदी हम लोग एक दवाई 2 साल से यूज़ कर रहे हैं, आप भी उसको यूज़ करो और देखो बहुत आराम मिलेगा। उसने मुझे कोरियर से यह दवाई भेजी और मैंने दवाई के आते ही साथ अपनी सासू माँ को ये दवाई देनी शुरू करी। 2-3 घंटों में उनको बहुत आराम मिला और 2 दिन में तो उनकी जड़ से सारा कफ बाहर निकल गया और उनको बहुत आराम मिला और आराम से वो सोईं। मैंने उनको कई डॉक्टरों के दिखाया पर थोड़ा सा आराम मिलता था और फिर उसके बाद फिर उनको इसी तरीके से खांसी शुरू हो जाती थी। लेकिन इस दवाई को देने से उन्हें इतना रिलीफ मिला और वो अब आराम से सो जाती हैं और हम लोगों को भी अच्छा लगता है कि उन्हें। तो मुझे ऐसा लगा कि मुझे ये दवाई सब लोगों को बतानी चाहिए। ये वाकई ही बहुत अच्छी दवाई है। इस दवाई का नाम है ब्रोंकोडिल आयुर्वेदिक कफ सिरप। ये 100% आयुर्वेदिक दवाई है और मैं ये चाहती हूँ कि यदि आप लोगों के घर में भी बड़े बुजुर्ग बच्चे कोई भी हों जो इस खांसी से, सूखी खांसी से, बलगम वाली खांसी से, किसी भी तरीके की खांसी से अगर वो परेशान हैं तो आप भी ये आयुर्वेदिक दवाई उनको दीजिए। 100% लाभ मिलेगा, इस बात की मैं गारंटी देती हूँ। आप लोगों को इस दवाई को मंगाने के लिए कृपया आप निम्नलिखित नंबर पर संपर्क करें। धन्यवाद।